हे गाइस, मेरा नाम है अक्षय और हम वापस आ गए हैं एक और टेक वीडियो के साथ। इस बार हमारे पास है फ्लिपकार्ट का अपना स्मार्टफोन। ये कोई स्मार्टफोन नहीं है जो फ्लिपकार्ट किसी और ब्रांड के साथ टाई अप करके अपने प्लेटफॉर्म पे लिस्ट कर रहा है। ये उनका अपना ब्रांड है जिसका नाम है बिलियन और ये एक मेड इन इंडिया एंड मेड फॉर इंडिया स्मार्टफोन है। तो इस वीडियो में हम इसकी अनबॉक्सिंग करेंगे, इसके फीचर्स के बारे में डिस्कस करेंगे। जैसा कि आप देख सकते हैं मेड फॉर इंडिया, साथ में मेड इन इंडिया भी है। तो ये आता है अनलिमिटेड क्लाउड स्टोरेज के साथ, 64 GB स्टोरेज, 4 GB रैम, 13,999 इसकी MRP है। स्नैपड्रैगन के प्रोसेसर्स के साथ आता है। अभी और फीचर्स के बारे में हम बात करेंगे। फटाफट बॉक्स कंटेंट्स देख लेते हैं पहले। तो जो सबसे पहली चीज़ आपको मिलती है वो है फ़ोन, और ये एक मेटल कंस्ट्रक्शन के साथ आता है। जैसा कि आप देख सकते हैं डुअल कैमरा है पीछे की साइड, फिंगरप्रिंट सेंसर भी है। स्पेसिफिकेशंस वाइज काफ़ी ही अच्छा फ़ोन है ये। अभी डिटेल में इसकी स्पेसिफिकेशंस हम डिस्कस करेंगे, पर पहले चेक कर लेते हैं कि क्या क्या कंटेंट मिलता है आपको बॉक्स में। आपको मिलता है ये एक बिलियन का क्विक स्टार्ट गाइड, और डिवाइस का नाम जैसा कि आपने टाइटल में पढ़ ही लिया होगा, ये है बिलियन कैप्चर प्लस। साथ में आपको मिलता है ये ओला 10 राइड्स का शेयर पास, जो कि एक अच्छी चीज़ है, यूज़ कर पाएंगे अगर आप ट्रैवल करते हैं तो। एक USB to USB टाइप सी केबल, चार्जिंग अडेप्टर जो कि एक क्विक चार्ज अडेप्टर है। इसकी आउटपुट रेटिंग आप पढ़ सकते हैं, जो कि है 2 एम्प एट 9 वोल्ट्स, 3 एम्प एट 5 वोल्ट्स और 1.5 एम्प एट 12 वोल्ट। 18 वाट का चार्जर है ये, काफ़ी जल्दी चार्ज कर पाएगा आपके डिवाइस को। और फाइनली मिलती है आपको एक सिम इजेक्टर पिन। तो ये सारा कंटेंट, माफ़ करिएगा नाइफ नहीं मिलता आपको, ये सारा कंटेंट आपको मिलेगा अगर आप ऑर्डर करते हैं फ्लिपकार्ट का बिलियन कैप्चर प्लस स्मार्टफोन। सो ये रहा फ्लिपकार्ट का बिलियन कैप्चर प्लस स्मार्टफोन। और बिलियन कैप्चर प्लस एक ऐसा डिवाइस है जो आपको मिलता है 10,999 का अगर आप ऑप्ट करते हैं 3 GB रैम और 32 GB स्टोरेज के लिए। और ये है 12,999 का, लगभग 13,000 का अगर आप ऑप्ट करते हैं 4 GB रैम और 64 GB स्टोरेज को। तो डिजाइन और बिल्ड क्वालिटी की बात करें तो मेटल कंस्ट्रक्शन मिलती है आपको। पीछे 2 कैमरास हैं 13 मेगापिक्सल ईच के, एक RGB सेंसर है, एक मोनोक्रोम सेंसर है, साथ ही आपको फिंगरप्रिंट सेंसर मिलता है। और मेटल कंस्ट्रक्शन की वजह से डिवाइस की इन हैंड फील काफ़ी अच्छी है, ज़्यादा भारी नहीं है पकड़ने में ये डिवाइस। आगे की साइड आपको 8 मेगापिक्सल का कैमरा, 5.5 इंच का डिस्प्ले मिलता है, और ये फुल HD डिस्प्ले है जिसमें आपको ड्रैगन ट्रेल ग्लास भी मिलता है। राइट साइड पे वॉल्यूम रॉकर है, ऊपर की साइड 3.5 mm ऑडियो जैक है, नीचे की साइड स्पीकर आउटलेट और USB टाइप C पोर्ट है। जी हाँ, USB टाइप C पोर्ट मिलता है आपको यहाँ पे। और लेफ्ट साइड पे हाइब्रिड सिम कार्ड ट्रे है। ये चीज़ थोड़ी सी बेटर हो सकती थी, डुअल सिम कार्ड और माइक्रो SD कार्ड तीनों अगर सेम टाइम पे यूज कर पाते, पर स्टिल आप 2 सिम कार्ड यूज कर सकते हैं या एक सिम कार्ड और एक माइक्रो SD कार्ड। ओवरऑल डिजाइन और बिल्ड क्वालिटी में फोन की इन हैंड फील काफ़ी अच्छी है। मेटल कंस्ट्रक्शन है तो कोई शिकायत नहीं हमें, जहाँ तक कि बिल्ड क्वालिटी और डिज़ाइन की बात आती है। डिस्प्ले की बात करें तो व्यूइंग एंगल्स काफ़ी अच्छे हैं इसके, जैसा कि आप देख सकते हैं। हल्का सा, बहुत हल्का सा रिफ्लेक्टिव डिस्प्ले है ये, पर ब्राइटनेस लेवल काफ़ी अच्छा है इस डिस्प्ले का। करंटली हम हाफ ब्राइटनेस पर, काफ़ी ब्राइट रूम है, काफ़ी ज़्यादा आपकी लाइट है इस रूम में, और कोई दिक्कत नहीं आ रही डिस्प्ले में। टच रिस्पॉन्स भी अच्छा है। ड्रैगन ट्रेल ग्लास मिलता है, 2.5D है, जैसा कि आप देख सकते हैं। चलिए बात करते हैं इसके हार्डवेयर और सॉफ्टवेयर की। तो हार्डवेयर में आपको मिलता है स्नैपड्रैगन 625 प्रोसेसर, 4 GB की रैम, 64 GB की स्टोरेज, 60,000 स्कोर करता है ये Antutu बेंचमार्क में। और ये रही डिटेल स्पेसिफिकेशंस। एंड्रॉइड 7.1.2 आपको प्योर एंड्रॉइड का, यानी कि स्टॉक एंड्रॉइड एक्सपीरियंस मिलता है यहाँ पे। 4 में से लगभग आपको जो रैम अवेलेबल रहती है वो रहती है 2.5 GB अवेलेबल। इस समय हम काफ़ी ज़्यादा मल्टीटास्किंग कर रहे हैं, गेम भी रन कर रहे थे बैकग्राउंड में, तो इस वजह से अभी 1 GB है, पर मल्टीटास्किंग ये आसानी से हैंडल कर लेता है। 50 GB लगभग इसमें फ्री स्टोरेज मिलती है, और लगभग सारे मेजर सेंसर इसमें हैं। एक्सेलरोमीटर है, गेम रोटेशन वेक्टर है, ग्रेविटी है, जायरोस्कोप है, लीनियर एक्सेलरेशन है, प्रॉक्सिमिटी, एम्बिएंट लाइट, सब कुछ आपको इसमें मिलता है। तो मल्टीटास्किंग में आपका एक्सपीरियंस अच्छा रहेगा। गेमिंग की बात करें तो हमने इस डिवाइस पे गेम्स टेस्ट करे हैं, जैसे कि एसफॉल्ट 8 है, और हमें गेमिंग में इस डिवाइस पे कोई इशू आया नहीं। डिवाइस गेम्स हैंडल कर लेता है बिना किसी इशू के। डिवाइस आपका मल्टीटास्किंग भी काफ़ी हद तक हैंडल कर लेगा, 4 GB वेरिएंट हो या 3 GB वेरिएंट हो। 4 GB थोड़ा बेटर रहेगा अगर आप ज़्यादा गेम्स खेलते हैं, क्योंकि आपको स्टोरेज भी एक्स्ट्रा मिलेगी इस डिवाइस में। अब आगे बढ़ते हैं और बात करते हैं इसके सॉफ्टवेयर की। तो आपको मिलता है एंड्रॉइड 7.1.2 स्टॉक एंड्रॉइड एक्सपीरियंस, साथ में कुछ एप्लीकेशंस जैसे कि फोन पे, कोटेक 811 एक्सेट्रा इसमें मिलती हैं। साथ में सोनी लिव एप्लीकेशन भी है। जो सबसे इंटरेस्टिंग एप्लीकेशन है वो है ट्रॉन एक्स, और इसमें आपको मिलता है अनलिमिटेड, जी हाँ अनलिमिटेड क्लाउड स्टोरेज, जो कि एक अच्छी चीज़ हो सकती है अगर आपको क्लाउड में अपना डेटा बैकअप करना हो तो। कैमरा पे आए तो आपको पीछे की साइड मिलता है 13+13 मेगापिक्सल का डुअल कैमरा कॉम्बिनेशन, और आगे की साइड मिलता है 8 मेगापिक्सल का कैमरा।
कैमरा इंटरफेस इसका हल्का सा स्लो है, स्लो एज इन फोटो खींचने में स्लो नहीं है, पर इंटरफेस जैसे अगर आप शिफ्ट करें मोड्स में, ऑटो मोड और ये, तो हर बार ये नोटिफिकेशन टाइप ऊपर दिखाता है कि आपका मोड चेंज हो रहा है, जो कि हल्का सा टाइम लेता है। सीमलेस स्विच नहीं है, पर फोटो सैंपल्स पे आ जाते हैं सीधा। तो ये फ्रंट कैमरा सेल्फी है जो कि काफ़ी अच्छी आई है, और ये बैक कैमरा से हमने पोर्ट्रेट मोड में लिया है। एजेस थोड़े से ब्लड आउट हो गए हैं इसमें, पर स्टिल काफ़ी अच्छा पोर्ट्रेट मोड आया है। और ये वाला पोर्ट्रेट मोड बहुत ही इंप्रेसिव था, इसको देख के काफ़ी ज़्यादा हमें कैमरा अच्छा लगा। आप देख सकते हैं बैकग्राउंड काफ़ी ब्लर्ड है, काफ़ी कम्प्लीटली आउट ऑफ फोकस है, सिर्फ फोकस हमारे फ्रंट ऑब्जेक्ट पे है। और ये देखिए, गाड़ी को जूम इन करके दिखाऊं तो आपको कार का नंबर आप अभी भी पढ़ सकते हैं, और एक ही नहीं मल्टीपल शॉट्स में सेल्फीज कुछ और है। और यहाँ पे भी आप देखिए कितनी दूर है वो कार, कितनी छोटी कार है वो, पर अगर मैं जूम इन करता जाऊँ तो आप लास्ट में उस कार का नंबर क्लियरली पढ़ सकते हैं। तो काफ़ी डिटेल्स कैप्चर कर सकता है ये, 2x लाइट कैप्चर करता है ये। नॉर्मल आपका एक है RGB सेंसर, एक है मोनोक्रोम सेंसर। एक इमेज में आप काफ़ी ज़्यादा लाइट डिटेल्स एक साथ कैप्चर करके उसको सुपर इम्पोज करता है वो, और एक काफ़ी अच्छी इमेज आपको देता है। फाइनली बात करें इसके फिंगरप्रिंट सेंसर की, तो काफ़ी अच्छा वर्क करता है। ऑलमोस्ट इंस्टेंटली आपका फ़ोन अनलॉक कर देता है बिना किसी इशू के। 3500 mAh बैटरी मिलती है, जो कि अगेन क्विक चार्ज सपोर्टेड है, तो एक अच्छी चीज़ है। ओवरऑल 13,000 में काफ़ी अच्छा पैकेज कंपनी ने निकाला है। बोलने के लिए अगर मैं आपको कंपटीशन डिवाइसेस बताऊं तो Redmi Note 4, Mi A1, Moto G5s Plus, उन सबसे एक अच्छा पैकेज लग रहा है, स्पेशली Mi A1 और G5s Plus से, क्योंकि एक सस्ता ऑप्शन है पर सेम और बेटर फीचर्स ये ऑफर कर रहा है। कैमरा काफ़ी इंप्रेसिव है। एक दो चीज़ें बेटर हो सकती थी, जैसे कि आपका हाइब्रिड ट्रे है, तो यहाँ पे अगर डेडिकेटेड सिम कार्ड ट्रे होती जिसमें 2 सिम और एक माइक्रो SD यूज़ कर पाते तो थोड़ा बेटर होता। कैमरा थोड़ा सा रिफाइंड हो सकता है, अभी भी पोर्ट्रेट मोड अच्छा काम करता है, थोड़ा और बेटर हो सकता है, और इंटरफेस पे भी थोड़ा सा वर्क करा जा सकता है। पर उसके बावजूद ओवरऑल 13,000 में काफ़ी अच्छा फ़ोन है जो कंपनी ने निकाला है, और अगर आप इसको लेने की सोच रहे हैं तो बिल्कुल आप ले सकते हैं, और काफ़ी अच्छा डिवाइस है। साथ में हम इसको कंपेयर करने की कोशिश करेंगे Mi A1 और Moto G5s Plus के साथ काफ़ी जल्दी। तब तक के लिए टेक केयर, थैंक्स एंड बाय।